दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन में व्हाट्सएप पर कन्वर्सेशन टोन प्रॉब्लम को कैसे सही करेंगे। अगर आप अपने फ़ोन में व्हाट्सएप पर किसी से चैट करते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम दिखाते हैं, ठीक है, और आप उसको कोई भी मैसेज भेजते हैं इधर से या फिर उधर से कोई रिप्लाई आता है तो आपके में कोई भी साउंड वगैरह नहीं बचता है। तो आप इसको कैसे सही करेंगे कि आप जब मैसेज भेजें तो आपको जो एक टक से साउंड सुनाई पड़ता था वो सुनाई पड़े, या फिर उधर से रिप्लाई आए तब भी एक साउंड बजे। तो ये कैसे करेंगे, इसके लिए आप यहाँ से बैक कर लीजिए और अपने मतलब व्हाट्सएप पर ही आ जाइए और यहाँ पर आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशंस का, आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप नोटिफिकेशंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ही एक ऑप्शन दिखेगा कन्वर्सेशन टोन्स का। नीचे लिखा है प्ले साउंड्स फॉर इनकमिंग एंड आउटगोइंग मैसेजेस। तो आपको इसको क्लिक करके ऑन कर देना है। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो आपके में कन्वर्सेशन टोन बजने लगेगी। जब भी आप किसी को मैसेज भेजेंगे तब भी आपको एक साउंड सुनाई पड़ेगा, उधर से रिप्लाई आएगा, मतलब सामने से इनकमिंग मैसेज कोई आएगा तब भी आपको साउंड एक सुनाई पड़ेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।